तो जैसे कि आप लोग जानते हैं मेरा 3 मार्च को जन्मदिन था और जिस जिसने मुझे विश करा उनको दिल से थैंक्स। तो हेलो गाइस, आज मुझे मेरी सिस्टर ने वॉच गिफ्ट करी थी। वॉच मंगाई थी, मुझे मालूम नहीं था। सो दिस इज माई वॉच फ्रॉम नॉइस, सॉरी फ्रॉम माई सिस्टर एंड द कंपनी ऑफ नॉइस। सो ये ग्रीन कलर में है और इस वॉच का नाम है कलर फिट आइकॉन बज स्मार्ट वॉच। सो दिस इज माई फर्स्ट स्मार्ट वॉच। ये कुछ वॉलपेपर था, इसको स्वाइप करेंगे आप, स्वाइप करेंगे, इसका स्क्रीन तो मुझे नहीं पता है। ये सारे फीचर्स हैं इसके और आप देख सकते हैं इसमें कॉलिंग भी हो जाती है और आप इससे कॉलिंग लगा भी सकते हैं। So this is my first small smartwatch review, and please subscribe and like my video. This is my little sister.